वर्षा दिन स्टार्ट हो गलानी आगू आसुची बहुत सारा वर्षा जहाद्वारा कि आमको हम थंडा काश सर्दी खास कर पिला मानकर बहुत हम आ कला दरजर समस्या बहुत देखा से मैंने यही ड्रिंकटा निहाती पिला दिंतु। प्रथम गोटे ग्लास पानी ने भल भाव फुटे बंद करने चूल्हा को तापर गोटे स्पून देवे पान मधुरी खंडे डालचीनी आउ दुईटी बड़ कोला रसुण मुझे छोट अच्छी चारोटी देवे भल भाव घोड़े घंटाए रखिने तापर ये पानी को छाणी पिला मानकु दुई दुई चामच माने दिन सारा आपण पियाइबे देखिबे पिलांगर गला दरज समस्या बिल्कुल हबनी ठंडा काश सर्दी रे भी आराम आसीबो कफ बिल्कुल हबनी बहुत ही आराम दबा। जदि बड़ लोक आपण पिउचंदी ताले आपण एमिति अध कप किबा गोटे कप आपण बढ़िया से पी पारिबे सकाळ संध्या रे आ दिन बेले भी पी पारिबे दिन को 3 थर पी पारिबे बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है निश्चिंत ट्राई करके देखिबे।